अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर रिजवान अख्तर, कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट आपकी खिदमत में हाजिर है। आज एक बहुत ही अच्छा सा सिनेरियो और मैं आपको सुनाना चाह रहा हूँ और बताना चाह रहा हूँ, आपके घर में भी ये होता होगा और आपको अपने सांस फूलने और खांसी होने की वजह भी नहीं पता चलती होगी। मेरे पास एक पेशेंट आई जिसको कोई 5-6 साल से खांसी थी और बिल्कुल खुशक खांसी होती थी, सांस फूलता था। पहले शुरू शुरू में थोड़ा कम था, फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता इतना ज़्यादा हो गया कि अब 4 कदम भी वो चल नहीं पाती थी। अच्छा, उसकी डिटेल हिस्ट्री ली, एग्जामिनेशन किया और वजह पूछी तो एक ऐसी वजह मिली जो आप भी सुनेंगे हैरान हो जाएंगे। उसका सीटी स्कैन कराया, एक्सरे कराया, उस पर मसला था। फिर सीटी स्कैन कराया, उस पर एक पैटर्न आता है जिसे हम हाइपर सेंसिटिविटी निमोनाइटिस कहते हैं। एक बीमारी होती है जिसमें फेफड़े आपके सिकुड़ना शुरू हो जाते हैं, उनमें इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन होना शुरू हो जाती है। अच्छा, उसके घर में कोई तोते कबूतर कुछ और ऐसी चीज़ नहीं मिल रही थी जिससे ये हाइपर सेंसिटिव निमोनाइटिस की बीमारी होती है। अच्छा, जब मैंने उससे डिटेल हिस्ट्री ली तो उसमें एक चीज़ ऐसी आई जो आपको भी हैरान कर देगी कि ये लोग ज़्यादातर सर्दियों वाले पहाड़ी एरिया से आए थे। वहाँ पे मौसम सर्द रहता है ज़्यादातर, और ज़्यादातर ये रज़ाई लिहाफ वगैरह और तकिए वगैरह का इस्तेमाल ज़्यादा होता है सोते हुए। तो इन्होंने अपने घरों में जो रज़ाइयाँ और तकिए रखे हुए थे ना, उनके अंदर इन्होंने परिंदों के परों से उनको बनाया हुआ था। रुई की जगह पे ना परिंदों के पर थे। और ये जो परिंदों के पर और फीदर से जो चीज़ बनती है ना, इसके अंदर एक फंगस ग्रो कर सकती है। उस फंगस को ये जब आप रज़ाई नाक पे लेते हैं, कंबल नाक पे लेते हैं या तकिया आप जब सराहने की तरफ नाक करके सोते हैं, तो उससे वो उसके स्पोर्स इनहेल करते हैं और उन स्पोर इनहेलेशन से ये हाइपर सेंसिटिविटी निमोनाइटिस हो सकता है। एनीवे, जब वजह पता चली हमने वो चीज़ उनकी निकलवा दी, क्योंकि इसका इलाज ये है कि जो चीज़ आप जिस चीज़ से आप हाइपर सेंसिटिविटी निमोनाइटिस कर रहे हैं, ये बीमारी कर रहे हैं, उसको आपको सबसे पहले अवॉइड करना होता है, उससे अपने आप को बचाना होता है। और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसकी कुछ मेडिकेशन दी, अल्हम्दुलिल्लाह उस मेडिकेशन के इस्तेमाल करने से वो पेशेंट काफ़ी हद तक बेहतर हो गया। जिसकी ऑक्सीजन पहले बहुत गिरी थी वो नॉर्मल होना शुरू होगी। तो इस तरह के केसेस भी आते हैं। तो कोशिश करें ये जो परिंदों के परों से और इस तरह की चीज़ों से जब आप रज़ाइयाँ और ये सरहाने बनाते हैं तो उनको अवॉइड किया जाए। और अगर आप ये रुई वगैरह भी मैंने इस्तेमाल करते हैं, उससे भी हो सकता है, लेकिन उसमें ये होता है कि आप पीरियडिकली उनकी सफाई करें, उनको जो आप तकिए की और लिहाफ की रुई को चेंज करें, ताकि ये मसला आपको बहुत कम से कम हो। थैंक यू।